हेलो गाइस। मैं नागेश कुमार। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, अभी एसएससी प्री का रिजल्ट आउट हुआ है। तो अभी मेंस है 2 मार्च टू 7 मार्च, और जिसमें कि आपको टाइपिंग टेस्ट देना है। तो टाइपिंग टेस्ट के बारे में मैं कुछ बातें करना चाहूँगा आप लोगों से। कि जैसे ये मेंशन है कि टाइपिंग टेस्ट होनी है, तो लोगों को बहुत सारे क्वेश्चंस हैं कि टाइपिंग कैसे करें, कहाँ से करें, किस लैंग्वेज में होगी, स्पीड क्या होगी, और लेटर कैसे काउंट किए जाएंगे, एरर्स क्या होंगी, फुल एरर क्या है, हाफ एरर क्या है। तो इसके बारे में कुछ बताना चाहेंगे कि आपको टाइपिंग इस लैंग्वेज में करनी है, तो इंग्लिश में करनी है, इससे आपकी आसानी से हो जाएगी। और स्पीड क्या रहेगी, तो जैसे एसएससी की वेबसाइट पे दिया हुआ है कि वो 2000 वर्ड्स आपको 15 मिनट्स में करने हैं। तो अप्रॉक्स वही 27 वर्ड पर मिनट की स्पीड आएगी। और उसके बाद में इसमें ये भी है कि लेटर की काउंटिंग कैसे की जाएगी। तो लेटर जैसे आप लिखते हैं, मान लो किसी का नेम है, जैसे आपने राहुल लिखा तो RAHUL देन स्पेस, तो ये आपके टोटल 6 लेटर्स काउंट होंगे। और इसमें यह भी है कि आपकी एरर्स क्या रहेंगी। तो एरर्स के बारे में मैं कुछ बताना चाहूँगा कि जो फुल एरर है, जैसा कि वेबसाइट पे दिया गया है कि फुल एरर कौन कौन सी होंगी। तो अगर आप किसी भी वर्ड को छोड़ देते हैं, जैसे ओमिशन ऑफ वर्ड, अगर वर्ड था जैसे माई नेम इज़ राहुल, तो आपने माई इज़ राहुल लिख दिया, नेम को छोड़ दिया, तो वो आपकी पूरी फुल एरर होगी। देन अगर आप रॉन्ग वर्ड टाइप करते हैं, ये वर्ड आपका दिया था और उसको आपने गलत वर्ड टाइप कर दिया, तो जैसे राहुल द RAHUL करना था, आपने यू पहले लगा दिया, एच बाद में कर दिया, तो भी आपकी फुल एरर होगी। देन है उसके बाद में स्पेलिंग एरर है, तो ये भी ऐसे ही स्पेलिंग एरर में हो जाएगी कि किसी की राइट स्पेलिंग थी, आपने उसमें मिस्टेक कर दी, तो भी आपकी फुल एरर रहेगी। देन रिपीटेशन ऑफ वर्ड, अगर आप वर्ड को रिपीट करते हैं तो भी आपकी फुल एरर। अगर आपने लिखा जैसे आई विल कंप्लीट, तो अगर आपने आई विल कर दिया तो भी आपकी फुल एरर होगी। और अगर किसी भी वर्ड को आप इनकम्प्लीट कर छोड़ देते हैं, लिखते हैं पूरा वर्ड नहीं लिखते हैं, तो भी आपकी फुल एरर रहेगी। उसके बाद में हाफ एरर क्या रहेंगी, तो देखते हैं हाफ एरर में क्या क्या काउंट होगा। तो अगर आप स्पेस एरर है, जैसे स्पेस नहीं दबाते हैं कि आपने माई नेम लिखा और उसमें स्पेस बीच में नहीं दिया, तो वो आपकी हाफ एरर होगी। और अगर आपने जैसे कैपिटल वर्ड से रिलेटेड, तो अगर कैपिटल वर्ड है, मान लो किसी में आपको नेम लिखना है किसी का, उसका फर्स्ट लेटर कैपिटल में होना चाहिए था, आपने कैपिटल नहीं रखा, तो वो हाफ एरर होगी। या फिर मतलब कैपिटल में नहीं था, आपने कैपिटल वर्ड कर दिया, तो भी हाफ एरर होगी। देन पंक्चुएशन से रिलेटेड है, अगर कोई मार्क लगाना है, तो अगर वो मार्क आप नहीं यूज करते हैं तो आपकी हाफ एरर रहेगी। देन है ट्रांसपोजिशन एरर, तो इसमें क्या है, जैसे आपने लिखा जैसे माई नेम, आपने उसी को क्या लिखा, नेम माई, तो आगे का पीछे, पीछे का अगर आगे भी कर देते हैं तो भी वो आपकी हाफ एरर रहेगी। देन है पैराग्राफिक एरर, तो पैराग्राफिक एरर में क्या होता है, जैसे आपने एक पैराग्राफ पूरा लिखा, उसके बाद पैराग्राफ आपको चेंज करना है, तो पैराग्राफ चेंज करने के लिए आपने जैसे स्पेस दबा दिया बार, और स्पेस दबा के निकल चले गए आगे, या फिर इंटर की करके, तो ऐसा नहीं करना है आपको। इसमें क्या करना है, आपको टाइप की दबाना है, तो ये भी आपकी हाफ एरर काउंट होगी। और कुछ क्वेश्चन हैं, जैसे एक्यूरेसी क्या रहेगी, तो एक्यूरेसी जैसी बताई है वेबसाइट में इन्होंने, एसएससी ने, आयोग ने, कि जनरल के लिए, जो जनरल कैटेगरीज हैं, यूआर हैं, अनरिजर्व हैं, उनके लिए एक्यूरेसी जो है वो 80% है। मीन्स 20% एरर्स उनकी अलाउड हैं, उसमें आपको 80% एक्यूरेसी रखनी है। और ओबीसी और इकोनॉमिकल वीकर सेक्शंस के लिए 25% है, यानी 25% आपकी एरर्स अलाउड है, तो 75% की आपकी एक्यूरेसी होनी चाहिए। देन SC ST एंड हैंडीकैप्ड एंड अदर के लिए 30% एरर्स अलाउड है, और उनकी एक्यूरेसी कितनी होनी चाहिए, 70% होनी चाहिए। देन और इसमें ये भी चीज़ है ना कि बैक स्पेस अलाउड है या नहीं है, कैसे करेंगे, तो बैक स्पेस भी आपको अलाउड है। अगर आप 15 मिनट से पहले कर लेते हैं तो आप वापस जाके कर्सर को ले जाके किसी में भी अगर गलती कर सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगी।
और इसमें यह है जैसे कुछ लोगों का मान कहना होता है कि रॉ स्पीड या नेट स्पीड क्या काउंट होगी, तो ऐसा एसएससी ने कुछ नहीं कहा है। रॉ स्पीड और नेट स्पीड से कोई मतलब नहीं है, आपको बस 2000 वर्ड 15 मिनट्स में कंप्लीट करने हैं, वो भी विद एक्यूरेसी। और इसमें ये भी चीज़ है जैसे कीबोर्ड कैसा होगा, तो कीबोर्ड ये है ना, कीबोर्ड अच्छा ही मिलेगा आपको। और ये हो ना कि उससे पहले आपको डेमो टाइपिंग करवाई जाएगी, जिसमें अगर आप कीबोर्ड गड़बड़ होता है तो आप उसको चेंज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद है आप टाइपिंग कहाँ से करें, तो ये भी एक क्वेश्चन है कि टाइपिंग लोग कैसे करें। टाइपिंग में ये है कि जो टाइपिंग आपकी करवाई जाएगी वो जैसे आपने टाइपिंग मास्टर में की होगी कि ऊपर आपको दिया होता है पैसे, जो नीचे कॉलम में आपको टाइप करना हो तो सेम वैसे ही है। ऊपर दिया होगा मैटर आपको पूरा, और उसको नीचे आपको देख के उसको टाइप करना होगा, और कोई दिक्कत नहीं है। और ये भी नहीं है कि आप मतलब दोनों हैंड्स, बोथ हैंड से करते हैं या एक हैंड से करते हैं, कोई मतलब नहीं है। आपको बस उनको 2000 वर्ड्स 15 मिनट्स में होने चाहिए, दैट्स इट। इसके अलावा उनको किसी चीज़ से मतलब नहीं, आप कैसे करते हैं कोई दिक्कत नहीं है। और टाइपिंग कहाँ से करें, तो टाइपिंग के लिए टाइपिंग मास्टर है और एक सोनिक सॉफ्टवेयर आता है, इनसे आप कर सकते हैं। बाकी ये भी है जैसे कुछ लोगों के पास लैपटॉप नहीं होगा तो मोबाइल से भी कर सकते हैं, आप ओटीजी लीजिए, एक कीबोर्ड लीजिए, लेकिन वायर वाला लीजिएगा। वायर वाले कीबोर्ड से ज़्यादा बेटर है, क्योंकि उसी पे आपकी टाइपिंग करवाई भी जाएगी, तो उसे कर सकते हैं। बाकी जिसके पास लैपटॉप है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आराम से कर सकते हैं। सो आई होप ये जो इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए बेटर साबित होगी और आप मेहनत करेंगे, निकालेंगे। थैंक यू।